हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप। घर के वैद में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक नया औषधि पौधा लेकर आई हूँ, अमरूद। इसका साइंटिफिक नेम है पीसीडियम और इसको पेरू और जामफल के नाम से भी जाना जाता है। इसके पत्तों में एंटीऑक्सीडेंट, एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटीबैक्टीरियल तत्व होते हैं जो कई रोगों को दूर रखने में सहायक होते हैं। शुगर पेशेंट के लिए इसके पत्तों का काढ़ा बनाकर सुबह खाली पेट पीने से शुगर लेवल में कंट्रोल होता है और कुछ दिन ऐसे करने से वो बिल्कुल ठीक हो जाते हैं। और इसके कोमल पत्तों को चबा चबा कर खाने से मुंह के छाले और मुंह की दुर्गंध दूर हो जाती है। इसके पत्तियों में हानिकारक बैक्टीरिया को दूर रखने की क्षमता होती है। ये हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम को ठीक रखता है और सर्दी खांसी जुकाम में इसकी पत्तियों की चाय, थोड़ी दालचीनी का पाउडर और शहद मिलाकर पीने से बहुत फ़ायदा देता है। ये ज्वर नाशक है। इसकी पत्तियों के रस में तुलसी का रस मिलाकर पीने से ज्वर ठीक हो जाता है और इसकी कोमल पत्तियों को गुड़ के साथ खाने से खांसी में रिलीफ मिलता है। आप इसके पत्तों को छाया में सुखाकर पाउडर बनाकर रख सकते हैं और इसके पाउडर को सुबह शाम खाली पेट खाने से आप अपना वज़न भी कम कर सकते हैं। और इसके पत्तों का रस बालों की जड़ों में लगाने से हेयर फॉल की समस्या भी रुक जाती है। ये देखो दोस्तों, इसकी कोमल पत्तियाँ। इसका स्वाद थोड़ा कसेला होता है खाने में। तो दोस्तों, कैसे लगी आपको आज जानकारी। अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए और अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए। मिलती हूँ नई वीडियो के साथ। सी यू, बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।